अब आप इस वीडियो को देखकर आपके मन में भी ये ख्याल आ रहा होगा कि क्या सच में ऐसी शार्क मौजूद हो सकती हैं, तो इसका जवाब है हाँ। लेकिन ये शार्क इतनी रेयर होती हैं कि इन्हें अभी तक बहुत ही कम लोगों ने देखा है। हाल ही में कुछ ही समय पहले फ्लोरिडा के एक मछुआरे को 2 हेडेड शार्क का एक बच्चा मिला था। साल 2008 में भी इंडियन ओशन में एक 2 हेडेड शार्क देखा गया था। और ऐसे में वैज्ञानिकों का ये मानना है कि 2 सिर वाले या उससे ज्यादा सिर वाले शार्क भी समुद्र में कहीं ना कहीं मौजूद हैं, जो आज नहीं तो कल कभी ना कभी सामने भी आ सकती हैं।